निजामपुर और आसपास के इलाकों में शनिवार शाम अचानक मौसम ने करवट ली। कहीं तेज आंधी के साथ बारिश और ओलावृष्टि हुई तो कहीं सिर्फ तेज हवाएं और बादल छाए रहे। निजामपुर क्षेत्र के कई गांवों में ओले गिरने से लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिली। वहीं नांगल चौधरी के कुछ हिस्सों में भी हल्की ओलावृष्टि दर्ज की गई, जबकि नारनौल में तेज हवाएं चलीं लेकिन बारिश नहीं हुई। रेवाड़ी में बिजली चमकती रही और गुरुग्राम में बादल छाए रहे। वहीं मोखुता और बामनवास के आसपास के गांवों में ओलावृष्टि से पेड़ों, सोलर पैनल और सब्जी की फसलों को नुकसान की खबरें सामने आई हैं। कुल मिलाकर मौसम का यह बदलाव राहत और नुकसान दोनों साथ लेकर आया है।